व्हाट्सअप जाने में दिस इज़ बॉय यासिन जट। और आज की व्लॉग बहुत मज़े का व्लॉग बना है। ठीक है, आज हम जा रहे हैं लाहौर और मेरे साथ मौजूद हैं द वन एंड ओनली इज़ शाहद भट्टी साहब। अस्सलाम वालेकुम भट्टी साहब। अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। हम दोनों भाई मिल के जा रहे हैं यार आज लाहौर। और फ़र्स्ट टाइम जो है ना हम रेलवे स्टेशन पे आए। फ़र्स्ट टाइम रेलगाड़ी पे जाना है हमने और हम इस वक्त वेट कर रहे हैं रेलगाड़ी का। तो जैसे रेलगाड़ी आती है हम जाने लगे हैं। वीडियो की तरफ जाने से पहले मेरा यूट्यूब चैनल जट वी लोग को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दबा दें ताकि यार मेरी नए आने वाला जितनी वीडियोज़ हैं आप तक पहुँच सकें। और कमेंट्स में बताइएगा हमारा व्लॉग आज का कैसा लगेगा। तो मिलते हैं वीडियो में। क्योंकि सीट नहीं थी इसमें खड़े होकर आना पड़ा। देख सकते हैं यार रास्ता। ठीक है, तो इंशाल्लाह अब इस काम के लिए आए हम सब जा रहे हैं। तो फाइनली हम लाहौर वाले स्टेशन पे आ गए हैं। ठीक है, तो पर सबको लगी हुई है भूख। हम करने लगे हैं नाश्ता। तो हम इस वक्त जा रहे हैं आगे बट सब तंग आ चुके हैं मेरी वीडियो यार। हमें जगह नहीं मिली बैठने के लिए तो इसलिए तो भी हम वहीं जा रहे हैं। शॉपिंग कर ली है, अब हम जा रहे हैं मेट्रो में वापस जा रहे हैं। हम मेट्रो में जा रहे हैं वापस। ठीक है, शॉपिंग कर ली है हमने। तो हमारे साथ कैसा मज़ा आ रहा है बट साहब? ठीक है, मज़ा आ रहा है बस। यहाँ से लेंगे टिकट और हम हो जाएंगे रवाना। सॉरी यार, हमें टिकट दे रही है। लो जी, हम जा रहे हैं ऊपर की तरफ। टिकट हमने ले लिए और भट्टी साहब ने टिकट ले ली। बरसात फर्स्ट टाइम भी मेट्रो में चढ़ते हैं। हमें फाइनली पूरा आ गया।
कर रहे हैं मेट्रो का। जैसे मेट्रो आती है हम उसमें बैठ के निकल जाना है। हम यहाँ हैं। Please hold the handrail and watch your step safety. Escalator. फाइनली हम फ्री हो गए हैं। अभी हम होटल पे आए हैं खाना खाने के लिए। तो मेरे साथ मौजूद है शाद। तो अभी ऑर्डर दिए, बस खाना आने वाला है। तो खा के हम निकलेंगे। बहुत ज़्यादा फ्री हो गया, थक गए हैं। 6 बज गए, बस जाने वाले हैं। तो हम खाना खाने से फ्री हो गए हैं और अब जा रहे हैं वापस गाँव। और अभी मैं मेट्रो के पास हूँ, बस मेट्रो में बैठने लगा हूँ। खाना बहुत टेस्टी था। पाकिस्तान होटल से खाया है। पाकिस्तान होटल से खाने के बाद आप जा रहे हैं बस। तो फाइनली हम आ चुके हैं, ओरिएंट ट्रेन में बैठने लगे हैं। यार बहुत ज़्यादा थक गए हैं, ठीक है। और आप लोग जरूर दिखाता हूँ, शाम हो गई है, बस हम वापस जा रहे हैं। And watch your back.
बहुत इन्जॉय किया। तो आज का व्लॉग आपको कैसे लगा कमेंट में लाजमी बताइएगा, और मेरा यूट्यूब चैनल जट व्लॉग को सब्सक्राइब कर दें, और इस तरह के नए व्लॉग्स देखने के लिए मेरा लाजमी सब्सक्राइब करें और लाइक कर दिया करें यार, इससे हमें हौसला हो जाता है, हम जल्दी व्लॉग्स जो है ना बना देते हैं। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नए व्लॉग के साथ। अल्लाह हाफिज़।